आज मेरे बच्चों का मन समोसे खाने का है, इसलिए आज मैं उनके लिए समोसे बना रही हूँ। माँ, समोसे कब बनकर तैयार होंगे? हमें बहुत भूख लगी है, पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। ये लो बच्चों, तुम्हारे समोसे बनकर तैयार हो गए हैं। अभी लाती हूँ, तुम चलो, मैं अभी आई। ये लो बच्चों, समोसे तैयार हो गए हैं, खाओ। तुम समोसे खाओ, तब तक मैं पानी लेकर आती हूँ गार्डन में। टूनी चिड़िया गार्डन में जल देती है और वह बहुत खुश है। तभी वह गाने गुनगुनाती है और सभी पौधों में पानी देती है। अरे, अभी तो मुझे सब्जी लाने के लिए भी जाना है। तभी वह सोचती है और अपनी दोस्त को आवाज लगाती है और उसके साथ वह सब्जी लाने के लिए बाहर जाती है। खरीदकर वह घर को लौट जाती है। घर जाते हैं तो बच्चे उससे जिद करते और बोलते हैं, मम्मा, हमारा आइसक्रीम खाने का मन है और हमें पार्क में भी घूम के आना है। तभी वे तैयार होकर पार्क में चले जाते हैं और वहाँ पर खूब सारी आइसक्रीम खाते हैं, झूले झूलते हैं और फिर उसके बाद वे घूमकर वापस अपने घर को आ जाते हैं।